जैसे आपके हाथ में कुछ चुभ गया है तो आवाज कैसी आएगी? आऊ की आवाज। तो इसे पढ़ेंगे कैसे, आइए समझते हैं। यहाँ पे ध्यान से देखिए, 2 अक्षर एक आवाज है और ये बड़ी आवाज है। इसे खींच के पढ़ना है आऊ। कुछ शब्द देखते हैं कि इन्हें पढ़ा कैसे जाता है, जिससे आपका स्पेलिंग मिस्टेक कम होगा और आपका रीडिंग बहुत ही ज्यादा फास्ट हो जाएगा। ये आऊ की टीम वावल्स टीम के नाम से भी काफी प्रसिद्ध है। तो चलिए जानते हैं। आउट, आउट, ला आउट,